हाय, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का वीडियो होने वाला है थोड़ा सा हटके, थोड़ा सा डिफरेंट, बिकॉज मैं करने वाली हूँ व्लॉगिंग। मुझे नहीं पता मैं कितनी कर पाऊंगी, बट आई विल ट्राई टू इंक्लूड एज मच एज पॉसिबल इन टुडेज वीडियो। सो लेट्स बिगिन। कहाँ जा रहे हो? एयरपोर्ट। क्यों? जॉब पे। अभी तो आई थी। काम करने पड़ते नहीं तो घर का तो चलेगा फिर। ओके। ऑफ रेंट, ईट। ओके। स्कूल। ओके। मेरी मेहनत। चलो हम भी चलते हैं जॉब पे। लेट्स गेट रेडी। अभी इट्स 12:05 एंड मुझे इवान को पिक करने जाना है स्कूल एट अबाउट 12:25 पे मैं जाऊंगी। सो फेस वॉश कर लिया है, आई एम ऑलमोस्ट रेडी। सो लेट्स बाय यूजिंग दिस सीरम। दिस इज द डर्माको ट्रांसलिक पिगमेंटेशन करेक्टर सीरम। सो काफ़ी एक्ने और यू नो थोड़ी थोड़ी पिगमेंटेशन भी आ रही है। दैट इज़ बिकॉज आई बीन वेरी वेरी केयरलेस फॉर माई स्किन। और मेरी सिस्टर की एंगेजमेंट आ रही है इन अनदर वीक एंड आई वॉन्ट टू बी यू नो कम्प्लीटली रेडी फॉर दैट। सो आई एम जस्ट गोइंग टू यूज दिस सीरम। दिस इज बेसिकली इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ ट्रांसलिक एसिड, अल्फा आर्बिटिन एंड एजिलिक एसिड। सो ट्रांसमिक एसिड इज 3%, एजिलिक एसिड 10%। सो मेन फंडा इज इट एक्ट्स अगेंस्ट मेलानिन। ट्रांसमिक एसिड इज वन ऑफ द मेन इंग्रीडियंट्स विच इज यूज फॉर यू नो करेक्शन ऑफ पिगमेंटेशन एंड वाइडली यूज एंड रिकमेंडेड बाई डर्मैट्स एज वेल। दिस इज गोइंग टू बी द फर्स्ट। ट्रांसमिक एसिड जो होता है वो मेलानिन प्रोडक्शन को इनहिबिट करता है। एजिलिक एसिड जो है वो माइल्ड एक्सफोलिएंट है जो कि यू नो एक्ने मार्क्स हैं या फिर ब्लेमिशेस हैं उन सब पे एक्ट करके उनको टैकल करता है। और अल्फा आर्बिटिन तो आपको पता ही है, इट्स अ वेरी वेल रिकमेंडेड इंग्रीडियंट फॉर पिगमेंटेशन बिकॉज अगेन इट कंट्रोल्स द मेलानिन प्रोडक्शन। ऑल्सो डर्मा का प्रोडक्ट्स आर कंप्लीटली फ्रेग्रेंस फ्री। बात करते करते ही serum is properly absorbed. I've been using the serum for about 2 weeks now and I think I'll continue wearing it because definitely thodi si improvement to mujhe already lag rahi hai, you know, dheere dheere karke ye sab vanish ho jayega and then I'll shift to some other serum, but for now I love it. And agar aapko ye product lena hai, aap Dermaco ki website se, Nykaa, Purple, Flipkart and Amazon se bhi ye purchase kar sakte ho. And you can also use my coupon code NAVNEET2024 if you want to purchase it from the Dermaco website. So yes, you can do that for additional discount. Other than that, whenever you purchase from Dermaco, they are going to link your order to a child they're going to educate along with Bhumi, and by now they have educated more than 20,000 students as a part of this Young Scientist initiative by them, which is a very good deed indeed. I'm going to go ahead with my moisturizer. So it's a gel based moisturizer, very lightweight, so perfect for people with combination oily skin. Not that it cannot be used by normal skin types or dry skin types because it's quite moisturizing and it says it's suitable for all skin types. So yes, you can go ahead and get your hands on it if you wish to. It's pretty good. After moisturizer, next comes sunscreen. For sunscreen, I'm going to go ahead with the Dermaco 1% Hyaluronic Long Lasting Sunscreen. Now this sunscreen has an SPF of 50 with PA++++ protection. Also, it is water and sweat resistant and it protects you from both UVA UVB rays. So wonderful sunscreen. The sunscreen was evaluated for safety, efficacy and SPF testing and is dermatologically tested, non-irritant, improves skin moisturization. And humne serum lagaya hai. Transmic acid tha usme. So it's sensitive to sun, so make sure that you go ahead with your sunscreen after using ingredients that are sensitive to UV rays, sun. So any which way, sunscreen is very important for everyday use. Khul ke nahi raha. क्यों इतनी सारी क्यों लगा रही है? ये इतनी यूज करते हैं. That is how it works. So husbands never know anything and they will not believe when the wife says something. So चलो जितनी लगानी है लगाओ. So two finger rule for the sunscreen. अच्छे से apply करो because that's what it got. बाकी अब्सॉर्ब हो जाएगी विशाल। Because the sunscreen provides protection for 6 hours, so there's no hassle to reapply sunscreen. It's perfect for him as well for his job. And also no white cast at all. Bye-bye. सनस्क्रीन के बाद मैं यूजुअली क्लिनिक पे ज़्यादा मेकअप यूज़ नहीं करती क्योंकि इवान को पिक करना है अभी. इवान को पिक करने के बाद आई हैव टू ड्रॉप हिम बैक होम. फिर मैं जा रही हूँ सीधे क्लिनिक बिकॉज आई हैव अ पेशेंट एट 1:30. सो using my blusher which is by Simply Nam, I'm just going to take a tad bit of it and
on the cheekbones. Eliza or camera mera. Don't get scared, this is how I get ready when I'm late or when I'm running late. What tight schedule chal raha hai mera. For my blusher, I'm just going to go ahead with this lip oil. This is by Misawa and this is in the shade Brownie Berry. It's a lip oil, it's a tinted lip oil which I actually like. Baal dye kar lo bhai, bahut humidity hai. Very, very, very humid hair in Gurgaon and Delhi of course. So, khule chhodne ka to koi matlab hi nahi hai. And Vishanti cab aa gayi hai, let me accept. Kar rahi hun. And this is almost what I do every day because mask khana hai, sab kuch aana hai, toh main kuch nahi lagati. I try not to. And plus humidity itni hai, I don't want to wear any makeup. And let the just products that I've used act. And abhi hum just rush karne wale hai. Puchna hai ki Emax ke kya charge kar rahe ho aap? Bol do. Uske pehle kya bola tha? Mama will be back in 3-4 hours. Okay? Patient hai na? Baby nahi ho. Aap baby nahi ho, fir big boy ho kya? It is. Kya time hai? It is 7:45 and आज मैं जल्दी आ गई हूँ. इवान गया हुआ नीचे खेलने के लिए, तो let's go see what he is doing. हम उसको ऊपर लेकर आते हैं. यहाँ पे बहुत ज़्यादा बदल आया हुआ है. It's so cloudy. Let me show you. So it's lightning as well. Did you see the lightning? I think you did. मेरी बैटरी भी ख़त्म होने वाली है. It's just 8% and I think जब मैं नीचे जाऊँगी और मेरी बैटरी, फ़ोन की बैटरी, नॉट माई बैटरी, मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म होने वाली है, तो वो चार्ज बंद हो जाए. पर इन मुझ पर जितना हो सकता है हम शूट करेंगे, नहीं तो फिर हम नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे और क्या है ना. सो पहले थोड़ा पानी पिया जाए. आई एम सो हंग्री ऑल्सो. आई डिड नॉट हैव लंच. मैं इवान को पिक करने के लिए घर से जब से गई हुई हूँ, कब से गई हूँ मैं, 12:20 की है ना, तब से लेकर अब घर आई हूँ. इवान को ड्रॉप किया था ऑफकोर्स, पर वो मैं ड्रॉप करती चले गई थी पानी पी के. हैव नॉट हैड लंच, हैव नॉट ईटन एनीथिंग, हैव नॉट हैड चाय कॉफ़ी एंड आई एम सो हंग्री. विशाल इज़ ऑन द वे. वो कह रहे हैं कि कुछ बाहर से मंगवा के ऑर्डर करके खाएंगे. तो अभी मेरे को और कुछ नहीं खाना, नहीं तो मेरे को भूख. इसलिए मैं कुछ और खाऊंगी नहीं अभी, क्योंकि अगर मैंने खा लिया तो फिर मैं बाहर से कैसे खाऊंगी, है ना. तो खा लेती हूँ थोड़ा सा, भूख तो लगी है ना. मैंगो से क्या ही होगा, है ना. ईमान हो गया. हेलो क्लिनिक. Clinic? Where were you? आज कराटे सीखे थे. कराटे सीखे थे? हाँ. मैं कह रही हूँ तो कराटे क्लास. कराटे क्लास में सी पहले हैंड वॉश करो, शूज रिमूव करो. मामा इज हैविंग मैंगो. यू वांट टू हैव मैंगो? जो हैंड वॉश करके और शूज रिमूव करो फिर. ऐसे कैसे कुछ भी नहीं. राजमा करी राइस खाए थे कि पांठा एंड बीन्स खाई थी? मैं जान बोला था, वो नहीं खाया. क्या खाए थे? फिनिश कर दिए थे. क्यों? बहुत खाए थे. क्या बहुत खाए थे? हाउ इज द मैंगो?
ग्रोसरीज अभी तक हमने ऑर्डर नहीं किया, पर थोड़ी बहुत ही भूख मिट गई है मेरी मैंगो खाकर, और मैंने कड़ी भी टेस्ट की है, सो इट्स ऑल गुड. लेस हंगरी वेटिंग फॉर विशाल ताकि वो आए और कुछ हम बाहर से मंगवाएं और खाएं. सो टुमारो ही हैज़ एन ऑफ, जब उनकी छुट्टी होती है उनको लगता है बाहर से खा लो कुछ, तो वही चल रहा है हमारा, है ना. सो दिस वॉज हाउ माई डे वेंट. बहुत मुश्किल से वीडियो बनाने का टाइम मिलता है, बट येस आई ट्राई कि व्लॉग कर सकूँ अगर वीडियोज़ नहीं तो, और व्लॉग में ही जितना हो सके इंक्लूड करूँ. बस विशाल की वेट करते करते इवान को खाना खिलाया सुलाया, एंड देन हमने बाहर से ऑर्डर करके चिल किया. सो सी यू नेक्स्ट वीडियो. डू नॉट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर एंड फॉलो एंड सब्सक्राइब फॉर मोर सच वीडियोज़.